हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं टेक टॉक्स। और इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ऑडियो की वॉइस को क्रिस्टल क्लियर कर सकते हैं और बैकग्राउंड नॉइस को बिल्कुल रिमूव कर सकते हैं। एक वीडियो की जान उसका ऑडियो होता है। अगर आप एक सिंगर है, यूट्यूबर है या वीडियो बनाते हैं, ऑडियो बनाते हैं, तो उसकी क्वालिटी और उसकी वॉइस क्वालिटी क्लियर होनी बहुत ज़रूरी होती है। कभी आपने अगर यूट्यूबर है तो आपने देखा होगा कि आपकी यूट्यूब की वीडियो रैंक तो कर रही है, लेकिन कुछ दिन रैंक करती है, उसके व्यू कम आते हैं। उसका कारण एक वॉइस क्वालिटी भी हो सकता है। वॉइस क्वालिटी अगर कम होती है तो वो रैंक से बाहर आ जाता है। जैसे कि आपने कई यूट्यूबर्स को देखा होगा, उनकी वीडियो क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, इसलिए उनका रैंक करता है। आप मेरे भी वीडियो अगर उठा के देखेंगे पहले के, तो उसकी ऑडियो क्वालिटी पहले की बहुत बेकार है। रैंक कर रहे थे, लेकिन वो ऑडियो क्वालिटी की वजह से उसकी रैंकिंग बेकार हो गई और व्यू भी चले गए। तो 3 टिप्स आपको बताऊंगा, जिससे आप पहले तो बैकग्राउंड रिमूव कर लोगे इजीली अच्छे से। उसके बाद जो आपकी आवाज़ होगी वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, जो सुनने में थोड़ी सी अच्छी लगेगी। शुरू करते हैं ऑडेसिटी सॉफ्टवेयर से, जो कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, जिसको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको ले सकते हो। तो ये इस तरह से कुछ आता है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल सा अपनी जो फाइल है उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप करनी है, कर देना है ओके। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये आपको दिख रहा है, ये जो एरिया है ये बैकग्राउंड नॉइस का है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं टेक टॉक्स। और इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वीडियो के ऑडियो की क्वालिटी को अच्छा कर सकते हैं और बैकग्राउंड नॉइज को बिल्कुल खत्म कर सकते हैं, और जो आपकी आवाज होगी वो क्रिस्टल क्लियर होगी। तो आपने देखा कि इसमें कितना सारा बैकग्राउंड नॉइज आपको आ रहा है। तो अब आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले तो जब भी आप वीडियो ऑडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आपको 5 से 10 सेकंड के लिए शांत रहना है, जिससे वो बाहर की आवाज़ें सारी पकड़ ले। तो इसको, तो वो इस तरह से आ जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है बैकग्राउंड नॉइज़ वाला हिस्सा। आपने किया ये सेलेक्ट। उसके बाद जाना है आपको इफेक्ट पे। इफेक्ट पे आप जाएंगे, वहाँ पे जाना है नॉइज़ रिडक्शन पे। इस तरह का पॉपअप आएगा, आपको क्लिक करना है गेट नॉइज़ प्रोफाइल पे। कर दिया क्लिक आपने। उसके बाद आप कहीं पे भी क्लिक करके करना है इसको आपको पूरा सेलेक्ट। इसको आप कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करना है पूरा। उसके बाद फिर जाना है इफेक्ट पे, नॉइज रिडक्शन पे फिर जाना है। अब आपको करना है इस बार ओके। आप ये देखिए, जितना ये नॉइज वाला एरिया था वो साफ हो चुका है। अगर अब भी आपको लगता है, एक बार इसको सुन के देख लेते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं टेक टॉक्स। और इस वीडियो में तो अब ये आपने देखा कि आवाज का बैकग्राउंड जो था वो क्लियर हो गया। अब लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है कि अभी थोड़ा सा है, तो आपको इसको कम से कम 2 या 3 बार कर लेना चाहिए। तो एक बार फिर से इसको करते हैं। सेलेक्ट किया, इफेक्ट में गए, नॉइज रिडक्शन, गेट नॉइज प्रोफाइल। अब यहाँ पे आके कंट्रोल ए किया, फिर इफेक्ट में गए, फिर आपको जाना है नॉइज रिडक्शन में, फिर करना है ओके। आप ये देखिए, जितना थोड़ा सा जो भी बचा था वो भी क्लियर हो गया है। ठीक है। अब आपको फिर से इस पे कंट्रोल ए करना है। अब ये तो वॉइस जो नॉइस थी वो चली गई। अब जो ये चीज मैं बता रहा हूँ ये इसके लिए है कि आपकी जो वॉइस होगी वो सुनने में अच्छी लगेगी, अट्रैक्टिव लगेगी। तो इसमें फिर से आपको जाना है इफेक्ट पे। अब आपको जाना है इक्वलाइजेशन पे। ये आपको ये यहाँ पे मिलेगा इक्वलाइजेशन, करना है इस पे क्लिक। आपके सिस्टम में अगर आपने नहीं किया होगा तो ये इस तरह से होगा पहले। अब आपको इसको 6 dB पे ला देना है ऐसे। और ये 2000 के ऊपर वाले में 2200 हर्ट्स, 200 हर्ट्स को यहाँ 0 से 6 पे लाना है। उसी तरह 4000 हर्ट्स वाले को 0 से 6 पे ला देना है, कर देना है ओके। एक बार कर देंगे तो ये हमेशा आपका रहेगा। अब इसको फिर से सुनते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं टेक टॉक्स। और इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वीडियो के ऑडियो की क्वालिटी को अच्छा कर सकते हैं और
तो आपने सुना इस खाली आपको 3 चीज़ें करनी है। 2 बार आपको रिमूव करनी है बैकग्राउंड नॉइज़ और देन आपको फिर उसके बाद इक्वलाइज़र में जाके आपको सेट करना है 6 डीबी पे। ये करके आपकी जो वॉइस होगी वो काफ़ी क्रिस्टल क्लियर और सुनने में थोड़ी अट्रैक्टिव अच्छी लगेगी। इससे होगा ये कि आप जो भी वीडियो डालेंगे उसकी आवाज़ क्लियर रहेगी और जो आपकी वीडियो होगी वो अच्छी रैंक कर जाएगी। तो दोस्तों ये तो था आज का वीडियो। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए थैंक यू।